सब्सक्राइब कीजिए प्लम्बर स्पेशलिस्ट चैनल को और मेरे वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका प्लम्बर स्पेशलिस्ट चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको आप देख सकते हो दोस्तों कमर से पानी बहता जा रहा है। दोस्तों इस पे आज की वीडियो में आपको कंसील फ्लास्टिंग के बारे में आपको जानकारी दूंगा। आप देख सकते हो दोस्तों फ्लास्टिंग पुश करने के बाद मतलब पानी बंद नहीं हो रहा है, पानी इसमें चले जा रहा है। दोस्तों सबसे पहले मैं फ्लास्टिंग का जो दोस्तों अपर पार्ट है उसको मैं खोल लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों इसका नीचे से मतलब खीट सिस्टम है, नीचे से स्क्रू ड्राइवर से पुश करने के बाद में आप देख सकते हो दोनों कवर खुल रहा है। जैसे टीसी कंपनी का है, आप कोई भी कंपनी का हो दोस्तों, आप सबसे पहले अपर प्लेट खोलने का आपको रखना है। सबका अलग अलग होता है अपर प्लेट खोलने का ऑप्शन है, आप देख सकते हो दोस्तों। उसके बाद में अंदर के साइड में 2 स्क्रू है, आप देख सकते हो दोस्तों। स्क्रू का आपको यहाँ पे देख सकते हो माइनस प्लस का ऑप्शन है दोस्तों, क्योंकि स्क्रू जो है स्टार वाला है तो स्टार मैं कर लेता हूँ। और दोस्तों स्क्रू ड्राइवर से दोनों स्क्रू को मैं खोल लेता हूँ। दोस्तों मेरे साथ वीडियो बने रहिए और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल प्लम्बर स्पेशलिस्ट को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों मेरे वीडियो ठीक नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन मिलेगा, आप उसे प्रेस करके चैनल प्लम्बर स्पेशलिस्ट का सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये आप देख सकते हो दोस्तों इस प्लास्टिक को मैं आपको रिपेयर करके बताऊँगा दोस्तों। ये जो पानी आ रहा है अगर आपके घर में भी ऐसा हो रहा है तो आप आसानी से आप घर बैठे इसको साफ कर लीजिए। आप देख सकते हो उसके बाद में अंदर से दोनों दोस्तों अंदर का जो कवर टाइट करने का सिस्टम से मैं खोल दिया हूँ और देख सकते हो नीचे के साइड में दोनों ये खुल गए हैं। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, एंगल कोक आपको बंद कर देना है। आप देख सकते हो आपको दोस्तों फ्लास्टिंग के अंदर एक एंगल कोक रहता है पानी बंद करने के लिए, उसको सबसे पहले आपको बंद कर देना है। तो मैं दोस्तों आप देख सकते हो बंद कर दिया हूँ फ्लास्टिंग एंगल कोक को। इसके बाद में दोस्तों आपको आप देख सकते हो ये सब मैं निकाल रहा हूँ दोस्तों। अंदर का आपको साइफन सबसे पहले आपको चेक कर लेना है, उसमें कचरा है कि नहीं, उसके हिसाब से आपको सबसे पहले अंदर का साइफन चेक कर लेना है। और दोस्तों बॉल कोक का भी आपको खोल के निकाल लेना है अगर हो सकता है तो, क्योंकि बॉल कोक ऐसे भी बिगड़ते नहीं इतनी आसानी से, फिर भी आपको एक बार चेक कर लेना है। तो इसलिए मैं इस बॉल कोक को निकाल रहा हूँ। बॉल कोक भी मैं साफ करके इसमें लगाने वाला हूँ। अब देख सकते हो दोस्तों बॉल कोक को मैं थोड़ा इसमें इसको साफ सफाई कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, अंदर का साइफन जो उसमें कचरा आ जाता है दोस्तों, आपको हेल्बो सेट जो होता है अंदर हेल्बो सेट से आपको दोस्तों पूरा टैंकी के अंदर आपको धो लेना है दोस्तों। ज़्यादातर जो है जो लीकेज का कारण मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, अंदर कचरा आ जाता है, खार आ जाता है, इसीलिए दोस्तों लीकेज होता है। ये देख सकते हो दोस्तों मैं अंदर चारों साइड सबसे पहले प्रेशर से नीचे और साइड में पानी मार रहा हूँ और इसको धो दे रहा हूँ, आप देख सकते हो। और दोस्तों आप क्या करना है, बॉल को पकड़ के इसे ऊपर नीचे करना है। और दोस्तों देख सकते हो ये जो कचरा आ रहा है दोस्तों, कचरे के वजह से दोस्तों पानी लीकेज हो रहा है, आप देख सकते हो। आपको ऊपर नीचे करके अप डाउन कर लेना है और दोस्तों अंदर हाथ से अगर साफ कर देना है। अब देख सकते हो दोस्तों साइफन के अंदर जो ये जो है यहाँ पे वाशर बैठता है दोस्तों, आप देख सकते हो नीचे, इसमें अगर दोस्तों खार बैठ जाता है तो इसके वजह से पानी लीकेज होता है। अब देख सकते हो ये आपको 100% मैं गारंटी देता हूँ। जो दोस्तों प्लास्टिक को फ्लश करने के बाद जो पानी आता है इसके ये कारण इसी की वजह से होता है। उसके बाद में देख सकते हो दोस्तों मैं इसमें पानी भर रहा हूँ, पानी चालू करके देख रहा हूँ दोस्तों, आपको मैं प्रूफ के साथ में दिखाऊंगा पानी बंद करके, आप देख सकते हो। उसके बाद में दोस्तों मैं इसे लगा देता हूँ, देख सकते हो। आपको करेक्ट कुछ नहीं करना है, आपको दोस्तों अंदर के जो कचरा है वो वाशर की जगह पर वहाँ पर जहाँ पे बॉल को बढ़ता है उसको आपको साफ कर देना है, अब देख सकते हो। उसके बाद में ऊपर को मैं इस कवर को लगा देता हूँ अंदर दोस्तों, देख सकते हो ऊपर का कवर को मैं इसको लगा देता हूँ, सिंपल से इसको लगा देता हूँ। ये जो माइनस है माइनस को ऊपर प्लस हो जाएगा तो ये टाइट हो जाएगा। और दोस्तों इसमें एक चीज़ आपको ध्यान देना है, मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। अब देख सकते हो पुश करने का डंडा दिया हुआ है, ये अंदर के साइड में घुसा कर आपको एक कवर को लगा देना है। उसके बाद में देख सकते हो दोस्तों ये जो है दोस्तों दोनों जो दिया हुआ है इससे दोस्तों स्क्रू लगता है, जो प्लेट के साथ में स्क्रू आता है इससे स्क्रू प्रोवाइड होता है। यहाँ पे देख सकते हो दोनों साइड जो होल है ये डंडी से, तो अब देख सकते हो इसके अंदर जो है ऊपर का कवर के साथ में हो जाएगा। अभी मैं आपको लगा के बताऊँगा। इसके बाद दोस्तों सबसे पहले मैं लगाने से पहले आप देख सकते हो ये मैं इसको फ्लैश करके देख लिया हूँ, आप आपके सामने ये आप देख सकते हो पानी बिल्कुल ही नहीं आ रहा है दोस्तों, पानी जो है निकलना बंद हो गया है। उसके बाद दोस्तों मैं इसका अपर प्लेट का ढक्कन को जो है लगा देता हूँ। देख सकते हो दोस्तों दोनों साइड का 2 स्क्रू जो प्रोवाइड हुआ था स्क्रू इसमें लग गया है। उसके बाद में दोस्तों इसको मैं कवर को लगा देता हूँ, अब देख सकते हो
कवर को लगा कर पुश कर देता हूँ मैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल प्लम्बर स्पेशलिस्ट को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं कि अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। बाय बाय।